हेलो पर स्वागत है द बेस्ट म्यूजिक में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउंड इफेक्ट के बारे में। आप भी अगर यूट्यूबर हैं हमारे तरह और बनाते हैं यूट्यूब पर वीडियो, मोटिवेशनल वीडियो बनाते हैं, आप इंटरटेनमेंट वीडियो बनाते हैं, तो आपको छोटी छोटी क्लिप की आवश्यकता पड़ती होगी अपने वीडियो में, साउंड क्लिप की, साउंड इफेक्ट। इस साउंड इफेक्ट को हम कहाँ से डाउनलोड करेंगे और अपनी वीडियो में बिना ही कॉपीराइट के कैसे यूज कर सकते हैं, अगर आप इस बारे में जानना चाहते हैं, इस साउंड इफेक्ट के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप गूगल ओपन कर लीजिएगा और गूगल अपना यूट्यूब चैनल पहले से ही लॉगिन करके आप रखे रहिएगा। तो उसके बाद सर्च करिएगा आप यूट्यूब ऑडियो लाइब्रेरी गूगल सर्च बॉक्स में। उसके बाद आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। आप सबसे पहले ऑडियो लाइब्रेरी यूट्यूब पे क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे यूट्यूब में, यूट्यूब लाइब्रेरी। तो साउंड इफेक्ट का आपको सामने दिखाई देगा, आपको साउंड इफेक्ट पे क्लिक करिए आप। साउंड इफेक्ट पर जैसे क्लिक करते हैं आपके सामने बहुत सारे साउंड इफेक्ट आ जाएंगे आपके सामने। तो आप किस कैटेगरी में बनाते हैं वीडियो, आप यहाँ से कैटेगरी चूज कर सकते हैं। जिस कैटेगरी में वीडियो बनाते हैं उस कैटेगरी का आप साउंड इफेक्ट अपने वीडियोज में लगा सकते हैं। तो आप अपने मन मुताबिक आप स्क्रॉल डाउन जब करेंगे तो आपके सामने बहुत सारे साउंड इफेक्ट दिखाई देंगे। तो अपनी इन साउंड इफेक्ट को आप अपनी वीडियोज में यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी कॉपीराइट स्ट्राइक नहीं जाएंगे। आपको आज का वीडियो हमारा कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। आप किस टॉपिक वीडियो में चाहते हैं आप हमें कमेंट करें, उस टॉपिक पे वीडियो बनाने के लिए ट्राई करेंगे। अगर आपने हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया हुआ तो हमारे वीडियो लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। वो दोस्त भी अगर यूट्यूबर हैं तो आप इस ट्रिक के बारे में आपके दोस्त भी जानते हैं। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए हैव अ नाइस डे।